हे गाइस, वी आर बैक। मैं हूं सत्य। मैं हूं पार्वती। आप सबको हमारे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम रिएक्ट करने वाले हैं हमारी दुनिया का टॉप 10 मोस्ट ब्यूटीफुल बर्ड के ऊपर एक वीडियो रिएक्ट करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को फटाक से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का रिएक्ट वीडियो लाता रहूँगा। अगर उसे आप मिस नहीं करना चाहते तो बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए। और साथ ही साथ मुझे आप इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, जाके मुझे फटाक से फॉलो कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। क्या आपने कभी दुनिया की एक ऐसी वर्ड को देखा है जो कि अपना कलर चेंज कर सकती है? और ये वर्ड अपनी इस एबिलिटी की वजह से दुनिया की सबसे खूबसूरत वर्ड्स में से एक है। और क्या आपने कभी ऐसे कलरफुल क्यूट से तोते को देखा है? तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया के 10 ऐसे क्यूट वर्ड्स के बारे में बताऊंगा जिनके बारे में आपने अब से पहले कभी नहीं सुना होगा। तो गाइस, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी को बहुत ज्यादा मजे आने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को। टॉप 10 मोस्ट क्यूट वर्ड्स इन द वर्ल्ड। नंबर 10 पर है बुगेट कॉक बर्ड। इस बर्ड को स्वर्गीय पक्षी भी कहा जाता है, क्योंकि ये दिखता ही इतना खूबसूरत है। ये पक्षी अपने सुंदर पंख और बेहतरीन डांस के लिए जाना जाता है, जो कि दुनिया के सिर्फ वेस्ट गिनी के जंगलों में ही पाया जाता है। इस प्रजाति में फीमेल पक्षियों की पॉपुलेशन बहुत कम होती है। इसकी वजह से मेल पक्षी इन्हें डांस करके अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश करते हैं, और इनमें फीमेल के मुकाबले मेल पक्षी ज्यादा खूबसूरत होते हैं। बुगेट कॉक बर्ड आकार में 36 सेंटीमीटर और वजन में 600 ग्राम तक होते हैं। पक्षियों की दुनिया में ये एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसके पंख अर्धगोलाकार होते हैं, जिसे ये डांस करते समय खोलते हैं और घेरा बना लेते हैं। नंबर 9 पर है मॉन्ट्रीन डक। इस डक को दुनिया की सबसे खूबसूरत डक भी कहा जाता है, जो कि प्यारी सी मीडियम आकार की होती है, जिनकी पृष्ठ पर्पल रंग की और चोंच लाल रंग की होती है। और अगर इस डक के पंखों की बात की जाए तो इस डक के पंखों में हमें कई सारे कलर्स देखने को मिलते हैं, जिसमें गोल्डन, ऑरेंज, ब्लू, ब्लैक और व्हाइट कलर होता है। इस डक में भी फीमेल्स के मुकाबले मेल ज्यादा खूबसूरत होते हैं। ये डक ज्यादा बड़े बड़े तालाब में जाना पसंद नहीं करते हैं। अगर आपको इन्हें देखना है तो ये आपको छोटे से तालाब में ही देखने को मिल जाएंगे। गर्मियों का सीजन आने के बाद ये अपने रंग बिरंगे पंख निकाल देते हैं, जिसके बाद ये भी फीमेल जैसे ही दिखाई देते हैं। इनका इतना खास दिखना और इनके अट्रैक्टिव कलर की वजह से इन्हें इंग्लैंड में इंपोर्ट किया जाता है। इन डक को कुछ देशों में सत्य के प्रति निष्ठा और शांति का प्रतीक माना जाता है। नंबर 8 पर है किलबिट टुकेन। इस रंग बिरंगे लंबी सी चोंच वाले पक्षी का नाम किलबिट टुकेन है। ये एक साउथ अमेरिका का पक्षी है जो साउथ मैक्सिको में ज्यादातर पाए जाते हैं। इन पक्षी की लंबाई 20 सेंटीमीटर और वजन 4 किलोग्राम तक होता है, और इसकी चोंच पर हरे, लाल और पीले रंग का मिश्रण होता है, जो देखने में बहुत ही आकर्षक और खूबसूरत लगता है। इन पक्षियों के चोंच के मुकाबले इनका शरीर काफी छोटा होता है। यही कारण है कि इनकी इतनी बड़ी सी चोंच इनके शरीर से बिल्कुल अलग ही दिखाई देती है। हालांकि इसकी यही खासियत और खूबसूरती इसकी जान की दुश्मन बन गई है। कई लोग इन पक्षियों की चोंच को इतना ज्यादा पसंद करते हैं कि इनकी चोंच पाने के लिए वो लोग इनका शिकार भी करते हैं। नंबर 7 पर है बोहेमिया मैक्सवेल। ये बहुत ही सुंदर और लाजवाब पक्षी होते हैं, जो कि ज्यादातर उत्तरी अमेरिका, कनाडा, अलास्का और यूरेशिया के जंगलों में पाए जाते हैं। इनके पंख से लेकर पूंछ तक शरीर के हर हिस्से को देखकर ऐसा लगता है कि इन्हें बहुत ही फुर्सत से तराश कर बनाया होगा। इस प्रजाति के पक्षी की आवाज बहुत ही मधुर होती है, जिसकी वजह से इसे सॉन्ग बर्ड के नाम से भी जाना जाता है। और इसका वजन लगभग 50 से 70 ग्राम तक होता है, और शरीर की लंबाई 15 से 20 सेंटीमीटर तक होती है। ये दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है। बोहेमियन मैक्सविन के पंखों के किनारे पीले और सफेद रंग के होते हैं। ये सुंदर पक्षी अक्सर अमेरिका के आसमान में उड़ता हुआ दिखाई देता है। नंबर 6 पर है अटलांटिक पफिन। उत्तरी यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा में पाए जाने वाले ये सी बर्ड अटलांटिक पफिन को देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। प्रकृति के सबसे सुंदर चीजों में से एक है अटलांटिक पफिन। इन्हें समुद्री तोता भी कहा जाता है, क्योंकि इनके पास रंग बिरंगी चोंच और पूरा शरीर पेंगुइन के जैसे दिखाई देता है। ये पानी के ऊपर और नीचे अपने पंखों की सहायता से तैर सकती हैं। इनमें गोता लगाने की अच्छी क्षमता होती है, जिसमें ये कभी कभी समुद्र में नीचे 60 मीटर तक की गहराई में चली जाती हैं। ये अपने पंखों को 400 से भी ज्यादा बार फड़फड़ाकर 25 माइल पर
सेकंड की रफ्तार तक पकड़ सकती हैं। इस पक्षी की सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि ये अपनी चोंच में 10 से 30 मछलियों तक को दबा के रख सकती है। इनका रंग और इनकी चोंच इन्हें दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक बना देती है। नंबर 5 पर है पीकॉक। इस पक्षी को तो हम सभी जानते हैं क्योंकि ये दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी होने के साथ साथ मोर हमारे देश का राष्ट्रीय पक्षी है। दुनिया भर में मोर की बहुत सी प्रजातियां पाई जाती हैं और वो सभी प्रजातियां एक से बढ़ के एक खूबसूरत होती हैं। बरसात के मौसम में ये अक्सर जंगल या बाग बगीचों में नाचते हुए दिखाई देते हैं। अपने कलरफुल पंखों के कारण मोर लोगों के दिलों में एक अलग ही जगह बना लेते हैं। कई लोगों को इनके पंख इकट्ठे करने का भी शौक होता है। मोर की लंबाई लगभग 35 से 50 इंच तक होती है। वैसे तो मोर एक पक्षी है और इसके पंख भी होते हैं, लेकिन ये अपने वजन के कारण ज्यादा दूर तक नहीं उड़ पाते हैं। नंबर 4 पर है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो दुनिया के सबसे प्रसिद्ध पक्षियों में से एक है। इनकी सबसे विशेष बात होती है इनका रंग और इनकी लंबाई। फ्लेमिंगो की लंबाई 3 से 5 फीट और इनका वजन 3.5 किलो तक होता है। ये पक्षी अंटार्कटिका को छोड़कर हर महाद्वीप पर पाया जाता है। इनका सिर्फ एक ही साथी होता है और फीमेल फ्लेमिंगो साल में सिर्फ एक ही अंडा देती है। केसरिया और गुलाबी रंग का ये पक्षी दुनिया का चौथा सबसे खूबसूरत पक्षी माना जाता है। जब ये अपने झुंड में एक साथ सर हिलाकर डांस करते हैं तो फिर ये और भी ज्यादा खूबसूरत लगते हैं। शिकार करने के लिए ये अक्सर नदी या समुद्र के किनारे अपने झुंड के साथ एक पैर पर खड़े दिखाई देते हैं और जब कोई मछली इनके पैरों के आसपास भी आती है तो ये उसका तुरंत ही शिकार कर लेते हैं। नंबर 3 पर है स्कारलेट मकाओ। दुनिया के सबसे खूबसूरत और कलरफुल पक्षी में से एक है स्कारलेट मकाओ। ये एक तोते की प्रजाति वाला पक्षी है जिसे अमेरिका में कई लोग इसे अपने घरों में पालते हैं। ये तोता इतना कलरफुल है कि इसे देखने वाले की नजर इस तोते से हटती ही नहीं है। रंगों के साथ साथ इस पक्षी पर कई तरह के दिलकश डिजाइन इस पक्षी को और भी ज्यादा खूबसूरत बना देते हैं। हर तोते की तरह इसकी भी मजबूत और घुमावदार चोंच होती है। स्कारलेट मकाओ की आंखों के नीचे सफेद रंग होता है जो कि इसकी सुंदरता पर 4 चांद लगा देता है। इस तोते की लंबाई 80 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर तक होती है और इसका वजन 2 से 3 किलो तक होता है। इस पक्षी के उड़ने की क्षमता कमाल की होती है और ये अपने पंखों को लगातार तेजी से फैलाकर 56 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है। नंबर 2 पर है गोल्डन फिजेंट। गोल्डन फिजेंट लोगों को अपने शानदार रंग और खूबसूरत डिजाइन के लिए लोगों को बहुत पसंद आता है। इसके सुनहरे और लाल रंग के कारण इस पक्षी को गोल्डन फिजेंट नाम दिया गया। इस पक्षी में इतने खिलते हुए रंग है कि हर कोई इस पक्षी को देखते ही रह जाता है। इंद्रधनुष के रंग के साथ साथ सर पर ताज जैसे गोल्डन बाल इसे और भी ज्यादा लाजवाब बना देते हैं और इसका वजन 500 ग्राम से 800 ग्राम तक होता है। ये पक्षी ज्यादातर पश्चिमी और मध्य चीन में पाए जाते हैं और इनकी लंबाई 42 इंच तक होती है और इसी के साथ ही साथ ये दुनिया का दूसरा सबसे खूबसूरत पक्षी है। तो गाइस फाइनली अब बात करते हैं दुनिया की सबसे खूबसूरत बर्ड के बारे में, जिसमें नंबर 1 पर है अन्ना हमिंग बर्ड। इस बर्ड में अपना रंग बदलने की यूनिक एबिलिटी है जो कि इसे बाकी बर्ड से अलग बनाती है। जितनी बार ये अपना सर और बॉडी पार्ट हिलाती है उतनी बार इनके पंख अलग अलग शेड्स में दिखाई देते हैं। ये बर्ड अपने इस रंग बदलने की कला के लिए काफी फेमस है। हमिंग बर्ड दुनिया की एक ऐसी बर्ड है जो कि अपने पंखों की सहायता से आगे पीछे लेफ्ट राइट किसी भी डायरेक्शन में उड़ सकती है। फूलों से पानी पीते हुए ये 20 से 70 बार तक अपने पंखों को फड़फड़ाती है और हवा में एक ही जगह पर उड़ती रहती है। ये छोटी सी चिड़िया दिन भर में हर 10 मिनट में खाना खाती है और ये अपने शरीर के वजन से भी 50% ज्यादा खाना खाती है। लेकिन ये खूबसूरत सी चिड़िया 4 से 5 साल तक ही जिंदा रहती है क्योंकि ये किसी सांप, उल्लू या किसी बड़े बर्ड का शिकार बन जाती है। गाइस, आपको इन दुनिया के 10 सबसे क्यूट बर्ड्स में से सबसे खूबसूरत और सबसे अट्रैक्टिव बर्ड कितना खूबसूरत। तो ये था हमारे दुनिया का टॉप 10 मोस्ट ब्यूटीफुल बर्ड। बहुत अच्छा लगा, बहुत ही यूनिक पक्षी देखने के लिए मिले हमको और बहुत मज़ा आया। तो आपको हमारा रिएक्शन वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए और आप किसी चीज़ का अगर रिएक्ट देखना चाहते तो उसका नाम भी लिख के मुझे कमेंट कर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही। ऑल द बेस्ट, बाय बाय। देखते रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ।